नमस्कार, मैं अनीता गर्ग आज आपको सूखी खांसी से छुटकारा पाने के लिए एक घरेलू नुस्खा बताती हूँ। जब खांसी ज़्यादा हो और खराश महसूस हो तब काली मिर्च, पिसी हुई काली मिर्च लें और उसे 1 चम्मच शहद में मिला लें और उसे धीरे धीरे खाएं। जैसा आप 3 से 4 दिन तक कर सकते हैं। इससे खांसी तो खत्म हो ही जाएगी, साथ में गले की खराश भी मिट जाएगी और जो बलगम जमी हुई है वो भी धीरे धीरे साफ हो जाएगी।